Okay, so first we will discuss fair value method. First we will discuss fair value method. Now please understand, investors have a choice to record their investment in investee. They have a choice to record their investment in investee using two methods. One is equity method. We have already discussed equity method in the last class. The other method is fair value method, which we will discuss today. Fair value method. Okay. Just a second, let me rub this out. Okay. So, at initial recognition, that is at the time you make the investment in investee, you can either record the investment using the equity method or the fair value method but this choice is irrevocable. That is, at initial recognition, if you decide to use the equity method, then subsequently or in subsequent years, you cannot use the fair value method. And if at initial recognition you decide to use the fair value method, then in subsequent years you cannot switch to the equity method. So you can choose which method you want to use at initial recognition, but that choice is irrevocable. Okay, but the choice is irrevocable. So please write this down. You can choose which method to use at initial recognition, or rather than this, write both IFRS and GAAP allow you to choose either equity method or fair value method. Both IFRS and US GAAP allow you to choose either equity method or fair value method. But the choice is irrevocable. Right? Now, what is the fair value method? What is the fair value method? Please understand. Fair value method. Okay. Now, under the fair value method, investment in associate is reported at market value. Investment in associate is reported in the balance sheet at market value. In the equity method, we ignore the market value. Right? In the equity method, we were ignoring the market value, but under the fair value method, investment in associate is reported in the balance sheet at market value, fair value. Next, any unrealized gain or loss is reported in the income statement. Any unrealized gain or loss is reported in the income statement. Again, we are talking from the perspective of the investor. We are speaking of the books of the income statement and the balance sheet of the investor. Third point, dividend received from investee is reported in the income statement. In the equity method, we had said that the investor's proportionate share in dividends is not reported in the income statement of the investor. But here in the fair value method, dividend received from investee is reported in the income statement of the investor.
right? In the equity method, we had discussed investors' proportionate share in the dividends is not reported in the income statement because that would result in double counting, right? Fourth, equity income is not reported in the income statement. Equity income is not reported in the income statement. What is equity income? कितना इन परसेंट इन्वेस्ट किया मल्टीप्लाइड बाय उनका जो नेट इनकम है इन्वेस्टिंग का. सो इक्विटी इनकम वाज द इन्वेस्टर्स प्रोपोर्शनेट शेयर इन द अर्निंग्स ऑफ द इन्वेस्टी. इन्वेस्टर्स प्रोपोर्शनेट शेयर इन द अर्निंग्स ऑफ द इन्वेस्टी, दैट वाज आवर इक्विटी इनकम. फिफ्थ पॉइंट, इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट रिपोर्टेड इन द बैलेंस शीट डज नॉट रिफ्लेक्ट इक्विटी इनकम. Investment in associate reported in the balance sheet does not reflect equity income. So we do not add equity income to the opening balance of investment in associate. We do not add equity income to the opening balance of investment in associate. Sixth point. Investors' proportionate share in excess of fair value over book value is not depreciated in the books of the investor. Last point, no goodwill is created. No goodwill is created. ठीक है, so it may look that you know we have something very difficult. It may seem that fair value method is very difficult, but it is not. We will understand the fair value method and compare it to the equity method with the help of an example, right? We will compare the fair value method and the equity method with the help of an example, right? So I have already taken an example, right? Just a second. Okay, so the question is, big company owns 25% of the equity of small company. Big company acquired the 25% equity on 1st Jan 2018 for $400,000. Big company received 10,000 dividend from small company. On year ended 31st December 2018, small company reported a net income of 100,000. Fair market value of 25% equity on 31st December 2018 is 600,000. So how to account this in using the fair value method? ठीक है ना, how to account this using the fair value method? First we'll speak of the income statement. We'll speak of the income statement of big company. Now please make a heading, fair value method. Income statement of the big company, which is big company is investor or investee? Investor. Okay, so in the income statement of big company under the fair value method, we will report a dividend income of $10,000. Right, because this is the dividend that the big company receives from the small company, right? So we will report a dividend income of $10,000. Okay,
Also, any unrealized gain or loss is reported in the income statement. So, we had in your big company had invested 400,000 to buy 25% equity. By the end of the year, market value of 25% equity increased to 600,000. So, is there an unrealized gain or a loss here? Gain. Gain, how much? 200,000. So there is an unrealized gain of 200,000. अच्छा ये 25% इक्विटी की जो मार्केट वैल्यू मतलब मार्केट कैप से निकाला है ना ये? हाँ मार्केट कैप. Unrealized gain 200,000. Okay, so this is how the income statement of big company would be impacted by its investment in small company. Balance sheet में बैलेंस शीट ऑफ बिग कंपनी वी विल रिपोर्ट एन इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट हाउ मच व्हाट शुड बी द वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट नहीं जाएगा ना इसमें वी विल रिपोर्ट एन इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट फर्स्ट पॉइंट वॉज व्हाट इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट इज रिपोर्टेड इन बैलेंस शीट एट मार्केट वैल्यू और फेयर वैल्यू सो इन द बैलेंस शीट वी विल रिपोर्ट एन इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट व्हिच इक्वल्स द मार्केट वैल्यू ऑफ 25% इक्विटी व्हिच इज 600,000 राइट सो दिस इज हाउ द इनकम स्टेटमेंट एंड द बैलेंस शीट ऑफ द इन्वेस्टर वुड लुक अंडर फेयर वैल्यू नाउ लेट्स स्पीक ऑफ द इक्विटी मेथड क्लियर अभी तक कोई डाउट है प्लीज सर गुड Now let's speak of the equity method, income statement of the investor. In the income statement of the investor under the equity method, we will recognize equity income. Equity income is the investor's proportionate share in the earnings of the investee. So how much did the small company earn in 2018? 100,000. So investor's proportionate share In 100,000 is 25% of 100,000, that is 25,000, right? And in the balance sheet, we would report investment in associate. Now, please note that in the equity method, we completely ignore the market value of 25% equity. Please note this. We completely ignore the market value of investees we ignore the market value of the investee equity we completely ignore the market value of investment investee equity okay small company has paid $10,000 dividend to big company so will this dividend be reflected in the income statement of the investor Under the equity method, raise 10. Will this that be deducted right from equity income? Dividend, guys, dividends is paid out of the equity income. So if we recognize dividend in the income statement of the investor under equity method, we will be counting the same income twice. We will be double counting, right? So we do not recognize. Dividend paid by small company to big company in the income statement of the big company. Why? Because we are already recognizing equity income and it is from the equity income that dividend is paid. ठीक है ना? ये point अपने बात कर चुके हैं, right Anil की dividend equity method में in income statement में नहीं आएगा, right? Right? Are we good? Everyone, कोई doubt? I'm good. Now, what would be the investment in associate? Okay. Now, what would be the opening balance of investment in associate? Yes, what would be the opening balance? 600,000 होगा. कितना होगा? 600,000. Opening balance is basically
ओपनिंग बैलेंस ऑफ इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएटेड इज रिकॉर्डेड एट परचेज प्राइस और कॉस्ट. सो एट व्हाट प्राइस डिड वी बाय द 25% यस. सो ओपनिंग बैलेंस ऑफ इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट इज रिकॉर्डेड एट कॉस्ट. प्लीज यहाँ पे लिख लो रिकॉर्डेड एट परचेज प्राइस स्लैश कॉस्ट एंड परचेज प्राइस वॉज 400,000 प्लस एक्विटी इनकम विच इज हाउ मच 25,000 एंड वी वुड रिड्यूस इट बाय द अमाउंट ऑफ डिविडेंड रिसीव्ड. सो बिग कंपनी रिसीव्ड $10,000 एज डिविडेंड फ्रॉम स्मॉल कंपनीज. 425,400 Right, so this would be the closing balance of investment that would be reported in the book balance sheet of the investor. An investor here is big company. अच्छा सर, fair value method में जो unrealized gain और loss है income statement, तो मतलब OCI में जाएगा ना? नहीं नहीं, सीधा income statement में जाएगा. मतलब इस पे भी टैक्स लगेगा? इसमें टैक्स यूजुअली क्या होता है, डेफर्ड टैक्स एसेट्स लायबिलिटीज बन जाती हैं, राइट? हाँ, ये इनकम, जब इनकम टैक्स अथॉरिटी वुड कैलकुलेट दी टैक्स, तो वो उसको ये वाले गेन को वो नहीं करेगा, अकाउंट फॉर नहीं करेगा, राइट? अच्छा, ये तो मतलब बेसिकली तुम्हारा deferred tax asset or liability banegi depending upon whether you have an unrealized gain or an unrealized loss. theek hai na? bolo same method apne indian gap mein bhi follow hota hai kya? ye matlab equity method aur fair value method dono matlab indian gap mein follow hote hain kya? ha ha, because indian accounting standards are more or less based on ifrs. so ifrs mein ye dono use hota hai, to indian accounting standards mein bhi hota hai. IFRS is Indian accounting standards are more or less based on IFRS. Okay. Next. Next heading. कोई doubt है यहाँ? Clear है accounting? जैसे सर एक और last doubt है इसमें, जैसे एग्जाम में मतलब इक्विटी मेथड या मतलब फेयर वैल्यू मेथड पे अगर कोई क्वेश्चन आया, और सपोज मतलब ऐसे पूछ सकते हैं कि मतलब एक क्वेश्चन दे दिया और उसमें पूछ लिया कि मतलब रेशियोस पे क्या फर्क पड़ेगा दोनों मेथड में, बिकॉज सीएफए स्टूडेंट से घुमा फिरा के पूछ लेते हैं. वो तो पूछे गए, बट दैट वुड डिपेंड अपॉन कि गेन हो रहा है कि लॉस हो रहा है ना. दैट वुड डिपेंड, इस पे रेशियोस पे इंपैक्ट वुड डिपेंड अपॉन वेदर यू आर हैविंग एन अनरियलाइज्ड गेन और एन अनरियलाइज्ड लॉस. सो देयर यू विल हैव टू सी इट ऑन अ केस टू केस बेसिस, ठीक है ना? वहां पे तो केस टू केस बेसिस पे यू विल हैव टू चेक. Here to, there was an unrealized gain, right? So obviously profitability ratios of the big company would be higher, ठीक है ना? Profitability ratios higher होगा, and it will depend upon case on case to case basis, ठीक है ना? If the market value of the investee has increased, then the assets of the investor would be higher, hai na? Assets of the investor would be higher if the market value of the investee has increased. main fair value method ke bare mein baat kar raha, right? So that would depend upon case to case basis, theek hai na? Case to case basis pe depend karega. Okay, next question is impairment loss. Okay, so basically we recognize an impairment loss on equity method when following conditions are satisfied. First condition is when the fair value, that is the market value of the investment, is less than the carrying value or the book value of the investment. And second condition is
the decline in fair value of the investee is other than temporary. So if these two conditions are satisfied, then the investor reports an impairment loss on the income statement and the carrying value of the investment is reduced to the lower fair value in the balance sheet. Okay. So we'll do this with an example. Please note this down. If both these conditions are satisfied, then the investor reports an impairment loss on the income statement and the carrying value of the investment is reduced to the lower fair value in the income statement. The second is the decline in fair value of the investee is other than temporary. I will explain both of this. Okay, na? So if both the conditions in are satisfied, income statement may recognize an impairment loss. I will tell you how to calculate the impairment loss. And in the balance sheet, the investment in associate would be reported at the lower fair value. Okay. Now the first condition is simple. If the market value of the investment is less than the carrying value or the book value of the investment. Second condition is a bit ambiguous, right? So we need to discuss it because it's a bit ambiguous. When is the decline in the stock price considered temporary and when is it considered other than temporary? Right. Temporary. When temporary. हाँ बोलो. मतलब temporary तो I think तब होगा जब कोई मतलब कोई temporary market में जो news है that is affecting the stock price और I think permanent तब होगा जब जो उसकी मतलब book value है मतलब जो fundamentals है उसमें और market value में difference है तब permanent difference होगा. नहीं. दो temporary में भी और other than temporary में दोनों केस में मार्केट वैल्यू इज लेस देन बुक वैल्यू. ठीक है ना, दोनों ही केस में द मार्केट वैल्यू इज लेस देन बुक वैल्यू. सो द डिफरेंस इज यू नो व्हेन द स्टॉक प्राइस ऑफ द इन्वेस्टी फॉल्स ड्यू टू अ ओवरऑल फॉल इन द इक्विटी मार्केट. ठीक है ना, व्हेन द स्टॉक प्राइस ऑफ द इन्वेस्टी इज फॉलिंग बिकॉज कोई नेगेटिव सेंटिमेंट इकोनॉमिक सेंटिमेंट आ गया है, राइट, एंड सारा ही निफ्टी घट रहा है, एवरीवन इज फॉलिंग, राइट, एवरी स्टॉक इन द मार्केट इज फॉलिंग बिकॉज द ओवरऑल इक्विटी मार्केट बेयरिश हो गया बिकॉज ऑफ सम नेगेटिव इकोनॉमिक सेंटिमेंट. देन द फॉल इन द स्टॉक प्राइस ऑफ द इन्वेस्टी इज कंसिडर्ड टू बी टेम्पररी. सो बेसिकली यू नो if the fall in the investee's stock price is due to systematic factors, then such fall in stock price is considered temporary. Right? What are systematic factors? Systematic factors are factors that affect the overall market, such as interest rates, inflation, exchange rate risk, business cycle risk, right? So if the stock is falling because of these systematic factors are factors that affect the overall market, then such a fall in the investee stock price is said to be temporary, right? The basic idea is that such a decline in fair value would be considered temporary because the stock price is expected to increase when the general market conditions improve, right? Because when the general market conditions would improve, the investee's stock price is expected to increase, right? So when the stock price of the investee falls because of these reasons, because of the systematic reasons, then the
decline in stock price is considered temporary. When is it considered other than temporary? Bolo. Bolo, when is it considered other than temporary? जो ओवर वैल्यूड या अंडर वैल्यूड हो उसके उसकी वजह से नहीं नहीं हम कह रहे चेंज है. से व्हेन द इन्वेस्टीज स्टॉक फॉल्स ड्यू टू अनसिस्टमैटिक फैक्टर्स. व्हाट इज अनसिस्टमैटिक फैक्टर्स? फैक्टर्स दैट आर इफेक्ट द इन्वेस्टी ओनली. फैक्टर्स दैट आर यूनिक टू द इन्वेस्टी ओनली. सेव द इन्वेस्टीज फैक्ट्री शट्स डाउन और देर इज अ चेंज इन द टैक्स स्टेटस ऑफ द इन्वेस्टी एंड द स्टॉक प्राइस इज फॉलिंग बिकॉज ऑफ दीज रीजंस. देन द फॉल इन स्टॉक प्राइस इज कंसिडर्ड अदर देन टेम्पररी, राइट? एंड वी रिपोर्ट एन इम्पेयरमेंट लॉस ओनली वेन द डिक्लाइन इज अदर देन टेम्पररी. ठीक है ना? वी रिपोर्ट एन इम्पेयरमेंट लॉस वेन द डिक्लाइन इज अदर देन टेम्पररी. तो टेम्पररी क्या हुआ? बोलो टेम्पररी क्या हुआ? कौन सा फैक्टर्स हुआ? मार्केट ड्यू टू मार्केट और इंडस्ट्री. जब मार्केट घट रहा है, कोई इंटरेस्ट रेट में फ्लक्चुएशन है, कोई इन्फ्लेशन का नंबर है, कोई बिजनेस साइकिल की वजह से, कोई एक्सचेंज रेट रिस्क की वजह से, राइट? बेसिकली बिकॉज ऑफ सिस्टमैटिक फैक्टर्स. सिस्टमैटिक फैक्टर्स आर फैक्टर्स दैट अफेक्ट द ओवरऑल मार्केट. तब अपने बोलेंगे कि जो डिक्लाइन इन स्टॉक प्राइस इज टेम्पररी. एंड अदर देन टेम्पररी कब होगा? व्हेन द स्टॉक इज फॉलिंग ड्यू टू अनसिस्टमैटिक फैक्टर्स दैट आर यूनिक टू द इन्वेस्टी ओनली. मे बी उसका फैक्ट्री बंद हो गया, उसका सीईओ रिजाइन कर गया, राइट? उसका टैक्स स्टेटस चेंज हो गया, देन अडानी का अदर देन टेम्पररी होगा, राइट? अडानी का तो अभी अदर देन टेम्पररी होगा जिस हिसाब से. अभी देखो ना 6 बजे कैसे मैनेज किया है. आबू धाबी का इंटरनेशनल होल्डिंग कंपनी 3200 करोड़ रुपया के लिए एफपीओ में अप्लाई कर दिया. वो बहुत अप्लाई किया. हाँ, खेला का बारा बहुत जोर का चल रहा, बहुत जोर का चल रहा इसमें. एनी हो, तो वो तो अदर देन टेम्पररी होगा. ठीक है ना? सो इम्पेयरमेंट लॉस कब रिकॉग्नाइज होता है? व्हेन ड्यू टू व्हेन द स्टॉक प्राइस फॉल्स ड्यू टू अनसिस्टमैटिक फैक्टर्स, राइट? बिकॉज व्हेन द स्टॉक प्राइस फॉल्स ड्यू टू अनसिस्टमैटिक फैक्टर्स देन द फॉल इन स्टॉक प्राइस ऑफ द इन्वेस्टी इज अदर देन टेम्पररी. ठीक है गाइस, कोई डाउट है इसमें? एनी डाउट्स हियर? नहीं. ये लिखोगे, ये लिखवा दें कि ठीक है, नोट बना लो इसका, एक लिखवाएं कि छोड़ दें? कुणाल छोड़ आशा है? दो. ओके, तो अभी एक क्वेश्चन कर लेते हैं इसमें. ये क्वेश्चन एग्जाम के लिए एप्लीकेबल नहीं है क्योंकि एग्जाम में इसका न्यूमेरिकल नहीं आएगा. मैं बस समझाने के लिए समझा रहा हूँ. ये दिस इज नॉट एप्लीकेबल फॉर योर एग्जाम, ये ख्याल रखना इस बात का. दिस न्यूमेरिकल इज नॉट एप्लीकेबल फॉर योर एग्जाम बट द आइडिया इज वेरी इंपॉर्टेंट. तो क्वेश्चन पढ़ो. Precious metal owns 25% investment in gems inclusive. Precious metal accounts for. पढ़ लो क्वेश्चन पहले. पढ़ा? पढ़ लिया क्वेश्चन? हाँ. तो अपने को पहले निकालना पड़ेगा इसमें क्या कैरिंग वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट इन जेम्स इंक्लूसिव ऑन ऑन 31 दिसंबर 2019. So this is something that we need to calculate. Okay, so what would be the opening balance of investment in gems inclusive? 5 million. 5 million, right?
Okay. The GEM inclusive reported a loss of 80,000. So, precious metals proportionate share in loss of GEMs inclusive कितना होगा? 20,000. 20,000. No dividends are paid. Natural सब आते हैं. Investee is making a loss. How will he pay a dividend? So carrying value of the investment on 31st December is 4.8 million. 4,980,000. ठीक है ना? अच्छा. 4,980,000. Now the question is categorically telling us that this decline in the fair value of GEM inclusive to 4 million is other than temporary, because there is a permanent closure of two factories. ठीक है ना? So sir, 20,000 कहाँ से मिला sir? Proportionate कैसे निकला? 25% of 80,000 का loss दिया ना कुना? Okay 80%. हाँ ठीक है. 80,000 का लॉस दिया. सो बोथ द कंडीशंस आर बीन सैटिस्फाइड इन दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन. व्हाट वाज द फर्स्ट कंडीशन? फेयर वैल्यू शुड बी लेस देन द कैरिंग वैल्यू. ठीक है ना? सो द कैरिंग वैल्यू इज 4,980,000 एंड द फेयर वैल्यू इज 4 million. सो द कैरिंग फेयर वैल्यू इज लेस देन द कैरिंग वैल्यू. फर्स्ट कंडीशन इज सैटिस्फाइड. फेयर वैल्यू इज लेस देन कैरिंग वैल्यू. And the other second condition is also satisfied. The decline in the market value of GEM inclusive is other than temporary, because two factories of GEM inclusive have been permanently closed, right? So we will recognize an impairment loss. So carrying value is 4,980,000. Fair value on 31st December is 4 million. So what would be the impairment loss difference between the carrying value and fair value, which is 980,000. Now in the income statement of precious metals, we will, precious metal here is the investor. So the income statement of the precious metal, we will require recognize an impairment loss of 980,000, and in the balance sheet, investment in associate would be reported at what value? Bolo, investment in associate would be reported at what value? At the market value of 4 million. Okay? Investment in associate would be reported at the market value of 4 million. Right, guys, are we good? Koi doubt abhi? Good, sir. Ashay, theek hai? Sir, ye kisme matlab last doubt hai ki jaise agar impairment ho raha hai tab bhi matlab equity method mein market value lenge balance sheet pe. हाँ, अगर इम्पेयरमेंट हो रहा है तो फिर अपने, फिर तो मार्केट वैल्यू पे ही आ जाएगा इक्विटी मेथड में. ठीक है ना? अच्छा, और अगर गेन हो रहा होगा तो फिर वो मतलब बुक वैल्यू पे लेंगे? नहीं, गेन भी, गेन इन द सेंस, गेन होगा तो अपने को तो इम्पेयरमेंट का बात ही नहीं करना ना, फिर तो बात ही खत्म हो गई. अगर मार्केट वैल्यू ऑफ आवर इन्वेस्टमेंट इन इन्वेस्टी बढ़ रहा है तो फिर तो इम्पेयरमेंट का बात ही सोचने का ही जरूरत नहीं है ना, फिर सोचने का ही जरूरत. अगर ये 5 million का इन्वेस्टमेंट एक साल बाद 6 million हो जाता तो अपने को ये इम्पेयरमेंट को, इम्पेयरमेंट का टेस्ट करने का भी कोई मतलब नहीं बनता. राइट कुणाल, अनिल, आशय, सब क्लियर? कोई डाउट? गुड सर. अभी एक एक लास्ट इसका एलओएस है इक्विटी मेथड का, वो मैं बता देता हूँ. वो टोटली न्यूमेरिकल है बट
उसको नोट करना बहुत इम्पोर्टेंट है। अब अपने जितना भी एग्जांपल के बारे में बात किए ना, इन ऑल द एग्जांपल्स वी स्पोक ऑफ द इन्वेस्टी वाज मेकिंग प्रॉफिट्स, द इन्वेस्टी वाज मेकिंग प्रॉफिट्स, व्हाट इफ द इन्वेस्टी गिव्स अ लॉस इन अ गिवन फाइनेंशियल ईयर, व्हाट इफ द इन्वेस्टी रिपोर्ट्स अ लॉस इन अ फाइनेंशियल ईयर, तब क्या करना है। सो हेडिंग लिखो, व्हाट इफ there is a loss in the books of the investee, so first thing jo karenge investors proportionate loss, investors proportionate loss would go to the income statement of the investor and reduce its profits. So investor's proportionate share in investee's loss would be reported in the income statement of the investor and would reduce the profits of the investor. Basically we will be reporting a negative equity income, theek hai na, yahan pe likh lo, we will be reporting negative equity income. यहाँ पे नीचे लिखो, बेसिकली वी वुड बी रिपोर्टिंग नेगेटिव एक्विटी इनकम, ये अलग से कलर में लिख देता हूँ, इन्वेस्टर वुड बी रिपोर्टिंग नेगेटिव एक्विटी इनकम, इन्वेस्टर वुड बी, देखो जिस हिसाब से मैं बता रहा हूँ बुक में, कोई भी बुक में ऐसे नहीं दिया हुआ, तो बहुत ध्यान से बैठना, क्योंकि ये सीपीए का बुक से मैं सब बता रहा हूँ, ताकि जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे ना तो एकदम क्रिस्टल क्लियर माथा में रहेगा क्या करना है। इन्वेस्टर वुड बी रिपोर्टिंग नेगेटिव इक्विटी इनकम, और दूसरा investors proportionate share in investee's loss would reduce the balance of investment in associate, investors proportionate share in investee loss would reduce or would be deducted, aise likho, would be deducted from the balance of investment in associates. Okay, now imagine if there is a loss every year, then in some time the balance of investment in associate would become zero, right? Suppose karo har saal loss hota gaya, to balances of investment in associate to zero ho jayega. Say after becoming zero, there is a loss again, so investment in associate would become negative, theek hai na? So should we report investment in associate as negative, guys? Write off नहीं होगा? नहीं, write off नहीं होता. Should we report it as write off? तो नहीं होगा, क्योंकि because अपना investment तो अभी भी है ना, अपने कौन सा बेच दिया, अपना investment को बेच दिए किसी और को, so write off तो नहीं हो सकता. So should we report our investment in associate negative? No. So we stop there.
If our investment in associate is negative, we show it as zero in the balance sheet, right? We do not show it as negative. We do not report investment in associate to be negative. We show it as zero. But we keep on recording how much negative it is in our notes. We keep on recording how much investment in associate is negative in our notes. ठीक है ना? So next year there is say more loss. So we would keep on recording all the losses in our notes. So अब क्या होता है कि say किसी साल बहुत भयानक profit हो जाता है, right? So in some year in the future there are profits that set off all previous losses, right? There are so much profits in the investee that it sets off all previous losses. So if any profit remains after setting off all the previous losses, then investment in associate would start appearing in the balance sheet as a single line item. And the recorded value of the investment in associate would be any profit that remains after setting off all previous losses, right? ठीक है ना? तो सपोज करो क्या हुआ कि अपना टोटल लॉस क्यूमुलेटिव टोटल लॉस था से 10,000. आवर क्यूमुलेटिव टोटल लॉस वॉज 10,000. Say in one some year in the some time in the future, what happens is that investors proportionate share in investees profits ho jata hai 25,000. So what we do is that we set off all previous losses. We set off this 10,000 from these profits of 10,000, right? The profit that remains is 15,000. Now this 15,000 would be reported as investment in associate as a single line item, right? So the profit that remains after setting off all previous losses is reported as investment in associate in the balance sheet. ठीक है? तो ये basically एक LOS है, इसमें कोई question नहीं है. आई होप इट्स क्लियर. इसमें कुछ लिखाने का नहीं है, इसमें बस समझने का है, राइट? इसमें सिर्फ समझने का है. या लिख लो, ये बहुत इम्पोर्टेंट है, ये लिख लो. मैं बोल रहा हूँ, लिखते जाओ. तो इमेजिन इफ देर इज अ लॉस एवरी ईयर इन सम टाइम the value of our investment in associate would become zero. After becoming zero, suppose next year there is a loss again. In such a case, we do not show our investment in associate as negative. We just show it as zero, but keep reporting the loss in our notes. In the year we had profits, we set off all previous losses. In the year we have profits, we set off previous losses. If any profit remains after setting off all previous losses, then investment in associate would start appearing in the balance sheet. Last line, ek baar fir se repeat kar. In the year there are profits, we set off all previous losses. If any profit remains
आफ्टर सेटिंग ऑफ ऑल प्रीवियस लॉसेस देन इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट वुड स्टार्ट अपेयरिंग इन द बैलेंस शीट एंड द रिकॉर्डेड वैल्यू वुड बी एनी प्रॉफिट दैट रिमेन्स आफ्टर सेटिंग ऑफ ऑल प्रीवियस लॉसेस एंड द रिकॉर्डेड वैल्यू वुड बी एनी प्रॉफिट दैट remains after setting off all previous losses. ठीक है guys, noted. guys लिख लिया ये good. आशय अनिल कुणाल good sir. लिख लिया. okay अभी अपना एक्विटी मेथड हो गया खत्म. ठीक है बहुत डिटेल में बात की है. अब मैं क्या करूंगा ना कि मैं आई विल स्टार्ट विद बिजनेस कॉम्बिनेशन. ठीक है ना विल स्टार्ट विद बिजनेस कॉम्बिनेशन. अब जो मैं बोल रहा हूँ उसी में ज्यादा ध्यान देना है. ठीक है ना क्योंकि बुक में ऐसे नहीं बताया गया है. बुक में और खासकर स्क्वाइजर स्क्वाइजर कचरा है. ठीक है ना स्क्वाइजर तो एकदम ही मत देखना. सीएफए इंस्टीट्यूट का मैट को ही रेफर करना. ठीक है ना सो व्हेन द अक्वायरर परचेजेस मोर देन 50% एक्विटी इन टारगेट वी से इट्स अ बिजनेस कॉम्बिनेशन. नाउ वी विल वोंट बी यूजिंग द टर्म इन्वेस्टर एंड इन्वेस्टी. वी वुड बी यूजिंग अक्वायरर एंड टारगेट. ठीक है ना so when the acquirer purchases more than 50% equity in target we say it is a business combination. now under US GAAP बहुत important है make note of this. under US GAAP business combination can be categorized under these three heads. first is merger. second is consolidation. third is acquisition. ठीक है ना so under US GAAP business combination are categorized into merger, consolidation, acquisition. IFRS please note down important point है write it here. IFRS does not make ये difference है दोनों में. IFRS does not make any distinction between merger, consolidation and acquisition. It does not make any distinction between the three. This is an important point can be tested in the examination. Okay, so let us start. What is a merger? Now when the acquirer buys 100% equity in target and the target ceases to exist, only the acquirer survives. That is a merger. Please write this down. Very, very, very important. Very, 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 very important. ठीक है ना so I am writing this down. When the acquirer, now we'll refer to acquirer with the A, buys 100% equity in target. And the target T, we'll refer to target with T, and the target ceases to exist. And acquirer survives. This is a merger. Now please note down, company A, that is the acquirer, plus company T, the target, when they combine, only company A or the acquirer survives, right? So basically the acquirer absorbs 100% of the assets and liabilities of the target. The target ceases to exist. The acquirer is the surviving entity, right? Guys, are we good? Are we good here? Any doubts, please? No.
what is consolidation? Here too, the acquirer buys 100% equity in target. But both target and acquirer cease to exist, right? Both acquirer and target cease to exist. There is a new company, there is a new entity that absorbs both the entities, right? There is a new entity. A new entity is formed that absorbs both the acquirer and the target, right? So, acquirer buys 100% equity in target. Both A and T cease to exist. A new entity C is created, which absorbs both A and T. New entity C is created, which absorbs both A and T. यहां पे लिखोगे कंपनी ए प्लस कंपनी पी इक्वल्स व्हाट सी न्यू कंपनी यस कंपनी ए प्लस कंपनी टी इक्वल्स सी सो सी व्हेनेवर सो इफ अ अक्वायरर बायस 100% इक्विटी इन टारगेट देन द ट्रांजैक्शन कैन आइदर बी स्ट्रक्चर्ड एज अ मर्जर और कंसोलिडेशन प्लीज नोट दिस डाउन यहाँ पे मेक अ बॉक्स फर्स्ट एंड राइट इफ द अक्वायरर बाइज 100% इक्विटी इन टारगेट देन द ट्रांजैक्शन कैन बी स्ट्रक्चर्ड एज आइदर मर्जर और कंसोलिडेशन So, if the acquirer survives and the target ceases to exist, then it would be a merger. And if both acquirer and target cease to exist, a new entity is created which absorbs both A and T, then it's consolidation. Last mein aao acquisition. Ek second. Yeah. Yahan pe likho, when the acquirer buys less than 100% equity in target. Less than 100% equity in target. Now in this case, both acquire and target continue to exist in a parent subsidiary relationship. In an acquisition, both acquirer and target continue to exist in a parent-subsidiary relationship. The acquirer is the parent and the target is the subsidiary. Okay, now. So both continue to exist in a parent-subsidiary relationship. Now, both acquirer and target would continue to prepare their own financial statements. In an acquisition, both acquirer and target would continue to prepare their own financial statements. But the parent would also prepare a consolidated financial statement. Ye likho please. Both acquirer and target would continue to prepare their own financial statements. But that parent would also report a Parent would report a consolidated financial statement. What is a consolidated financial statement? Including standalone of parent and subsidiary. Yes. So basically, in a consolidated financial statement, the financials of the parent and subsidiary are reported as one, right? The financials of the parent and subsidiary are reported as one. Or in an acquisition, kya hota hai? Company A
प्लस कंपनी टी इक्वल्स कंपनी ए प्लस कंपनी टी. बोथ कंपनीज कंटिन्यू टू एग्जिस्ट बट इन अ पेरेंट सब्सिडरी रिलेशनशिप. द अक्वायरर वुड बी द पेरेंट, द टारगेट वुड बी द सब्सिडरी. बोथ पेरेंट एंड सब्सिडरी, बोथ अक्वायरर एंड टारगेट वुड कंटिन्यू टू प्रिपेयर देयर ओन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बट द पेरेंट और द अक्वायरर वुड प्रिपेयर अ कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट. गाइज इज दिस क्लियर? ऑल गुड? आई एम गुड सर. ये चार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये चार्ट बुक में नहीं है, ठीक है ना? बहुत फाइन लाइन करके ये पढ़ना पड़ेगा. ये बुक में नहीं है, दिया हुआ है सीएफए इंस्टीट्यूट का मैट में तो दिया हुआ है, बट इतना क्लियरली नहीं दिया हुआ, राइट? इतना क्लियरली नहीं दिया हुआ. सो ये चार्ट बन गया ना प्लीज? अनिल, आशय, कुणाल तीनों ये चार्ट बना लिए ना? यस. अब ये नोट्स को संभाल के रखना, जो जो लिख रहे हैं ना इसको एकदम संभाल के रखना है, इसको घुमा मत देना प्लीज. चाहे अपने हर क्लास का रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो अपने बाद में जाके रिकॉर्डिंग देख सकते हैं, बट द प्रॉब्लम इज कि रिकॉर्डिंग भी देखोगे तो बहुत टाइम वेस्ट होगा, ठीक है ना? उसको आगे पीछे फॉरवर्ड और बैक करने में टाइम वेस्ट होगा, तो ये नोट्स एकदम सेव होना चाहिए हाथ में, ठीक है? So IFRS does not make any distinction between merger, consolidation and acquisition. US GAAP business combination are categorized into these three. Now historically two accounting methods have been used for business combination. Two accounting methods have been used for business combination. One is परचेज मेथड, दी अदर इज पूलिंग ऑफ इंटरेस्ट मेथड. प्लीज लिखो, ये भी कभी कभी एग्जाम में पूछ लेता है. हिस्टोरिकली टू अकाउंटिंग मेथड्स हैव बीन यूज्ड टू अकाउंट फॉर बिजनेस कॉम्बिनेशन. वन इज पूलिंग ऑफ इंटरेस्ट मेथड, दी अदर इज परचेज मेथड. देखो पूलिंग ऑफ इंटरेस्ट मेथड एंड परचेज मेथड. नाउ पूलिंग ऑफ इंटरेस्ट मेथड हैज बीन रिमूव्ड इन IFRS एंड GAAP. प्लीज राइट, दो मेथड अलाउड है था हिस्टोरिकली, परचेज मेथड एंड पूलिंग ऑफ इंटरेस्ट मेथड. Pooling of interest method has been completely eliminated from both IFRS and GAAP. Purchase method has been replaced by acquisition method. Please write down, purchase method has been replaced by acquisition method. Right. And now acquisition method is required under both IFRS and GAAP. Acquisition method is required under both IFRS and GAAP. ठीक है, ओके. नाउ नेक्स्ट आइडिया, ये पर्टिकुलर बिजनेस कॉम्बिनेशन में दो टाइप का क्वेश्चन बन सकता है. फर्स्ट टाइप का क्वेश्चन बनता है व्हेन द अक्वायर्ड बाइज 100% इक्विटी इन द टारगेट. फर्स्ट टाइप ऑफ क्वेश्चन क्या बनेगा? व्हेन द अक्वायर्ड बाइज 100% equity in target. In US GAAP, this transaction can be structured either as merger or bolo. Guys? Consolidation.
बट इन IFRS देयर इज नो डिस्टिंक्शन. सर मतलब IFRS में पता कैसे लगेगा कि हो क्या रहा है, मतलब मर्जर हो रहा है, कंसोलिडेशन हो रहा है या एक्विजिशन हो रहा है? देखो अभी तो क्या है ना कि IFRS इज मोर जजमेंट बेस्ड, US GAAP इज मोर रूल बेस्ड, ठीक है ना. तो IFRS क्या करता है ना, ऐसे बहुत कुछ जो ऑडिटर होता है या जो चार्टर्ड अकाउंटेंट होता है या जो भी ACCA होता है उसका जजमेंट पे छोड़ देता है. ये अपने लेवल वन में बहुत डिस्कस किए थे जो लोग मेरे से लेवल वन किया था कि IFRS इज अ जजमेंट बेस्ड, गैप इज मोर रूल बेस्ड. तो गैप हर चीज के लिए ना रूल्स डिफाइन कर दे रहा है कि ये है तो ये है, ये तो है, ये है तो ये है, ये है तो ये है. लेकिन IFRS क्या आता है, जजमेंट पे बहुत चीज छोड़ दे रहा है. सो इट डिपेंड्स अपॉन द जजमेंट ऑफ द पर्सन हु इज प्रिपेयरिंग द फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स. बट अब क्या हो रहा है ना कि इन द लास्ट फ्यू इयर्स बहुत टॉक हो रहा है, देयर इज अ लॉट ऑफ टॉक कि IFRS और गैप को मिला दें, राइट. बहुत मतलब US GAAP बनाता का लिखता कौन है, फाइनेंशियल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स बोर्ड, USA में है FASB, फाइनेंशियल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स बोर्ड, वो US GAAP लिखता है. और IFRS लिखता है बेस्ड, हाँ ISB लिखता है ना? नहीं मेरे ख्याल से तो IFRS लिखता है तुम्हारा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड इन लंदन, ठीक है ना. लंदन में है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड, that authority writes your IFRS. So that is to the best of my knowledge, maybe I'll have to recheck. अब दोनों का ना last few years से बहुत बात हो रहा है कि इन दोनों को, गैप को और IFRS को combine करके एक common set of accounting principles बना दे, ठीक है ना. तो IFRS बहुत चीज judgment पे छोड़ देता है, ठीक है ना, बहुत चीज judgment पे छोड़ देता है. और दूसरा क्वेश्चन इसमें बनेगा, अक्वायरर बाइज लेस देन 100%. इक्विटी इन टारगेट एंड नेचुरली दिस वुड बी स्ट्रक्चर्ड एज एन एक्विजिशन इन US GAAP. तो आज अपन पहले बात करते हैं ये वाला का, ये वाले के बारे में क्यों बात करेंगे पता है? बोलो क्यों इस बारे में क्यों बात करेंगे? आशय, अनिल, कुणाल, बोलो व्हाई विल वी स्पीक ऑफ द फर्स्ट वन. अनिल बोल कौन से, क्यों पहला वाला डिस्कस करेंगे? मर्जर. हाँ, मर्जर कंसोलिडेशन क्यों डिस्कस करेंगे यार, सोचो. पता नहीं से लिंक है क्या कुछ? नहीं, क्योंकि वो इजी है. ये सर हमको कैसे पता चलेगा क्या? तो तुमको इस जोक से पता चल जाएगा कि ये वाला इजी है, फर्स्ट वाला इजी है और दूसरा वाला नाक से खून निकालेगा. मैं सोच रहा था मैं क्या मिस कर रहा हूँ. नहीं, पहला वाला इजी है और दूसरा वाला, ये वाला को मैं खुलिक देता हूँ यहाँ खूनी, ठीक है. और ये अपने फ्राइडे का क्लास में डिस्कस करेंगे खूनी वाला, ठीक है. अपने आज ये वाला डिस्कस करें, अक्वायर्ड बाय 100% इक्विटी इन द टारगेट, ठीक है. ये वाला के लिए थोड़ा प्रिपेयर लेना क्योंकि इसमें ना एक फंडा आएगा फुल गुडविल और पार्शियल गुडविल का, उसका कैलकुलेशन बहुत पेचीदा है. फुल गुडविल पार्शियल गुडविल आता है, उसका कैलकुलेशन इज अ बिट ट्रिकी, ठीक है. आई वोंट एक्सप्लेन फुल गुडविल एंड पार्शियल गुडविल इन द वे इट्स गिवन इन द बुक. अपने एक बुक में बहुत फार्मूला बेस्ड है, अपने पहले इंट्यूशन बेस को डिस्कस करेंगे, फिर अपने फार्मूला बेस को डिस्कस करेंगे इन द नेक्स्ट क्लास. बट इन टुडेज क्लास वी विल डिस्कस व्हेन अक्वायरर बाइज 100% इक्विटी इन टारगेट.
यहाँ हेडिंग दो व्हेन अक्वायर्ड बाय 100% इक्विटी इन टारगेट, हेडिंग ये दे दो प्लीज, व्हेन अक्वायर्ड बाय 100% इक्विटी इन टारगेट। बहुत सारा रूल्स लिखना है इसीलिए हेडिंग, और एकदम साफ सुथरा बनाना, कोशिश करना एक दो पेन, एक रेड पेन ले लो एक ब्लू पेन ले लो, कलर कॉम्बिनेशन एकदम बढ़िया से बनाओ ताकि बाद में एकदम सब याद रहे, क्योंकि ये सब बुक में पढ़ोगे ना तो एकदम रुला देगा वो, खासकर स्क्वाइजर। ओके सो हाउ टू प्रिपेयर पोस्ट मर्जर स्लैश कॉम्बिनेशन बैलेंस शीट, हाउ टू प्रिपेयर पोस्ट मर्जर कॉम्बिनेशन कंसोलिडेशन नॉट कॉम्पाउंड एक सेकेंड स्क्वाड्रेंट हाउ टू प्रिपेयर पोस्ट मर्जर और पोस्ट कंसोलिडेशन बैलेंस शीट। चलो सो नेचुरली व्हेन द फर्म इज बाइंग 100%, व्हेन द एक्वायरर इज बाइंग 100% इक्विटी इन टारगेट, देन इट कैन आइदर बी अ मर्जर और इट कुड बी अ कंसोलिडेशन, एंड वेदर इट इज अ मर्जर और अ कंसोलिडेशन डिपेंड्स विच एंटिटी सर्वाइव्स एंड विच एंटिटी सीजेस टू एग्जिस्ट। ठीक है ना, मर्जर और कंसोलिडेशन का बेस क्या है, कौन मर्जर के बाद कौन कंसोलिडेशन या मर्जर के बाद कौन बच गया और कौन मर गया। ठीक है ना, सो मर्जर होगा या कंसोलिडेशन डिपेंड्स अपॉन विच एंटिटी सर्वाइव्स एंड विच एंटिटी सीजेस टू एग्जिस्ट, बट दोनों के लिए वन इज गिवन कि द अक्वायरर बाय 100% इक्विटी इन टारगेट। नाउ द क्वेश्चन इज हाउ टू प्रिपेयर पोस्ट मर्जर और पोस्ट कंसोलिडेशन बैलेंस शीट। सो पहले लिखो फर्स्ट पॉइंट, we bring all the net identifiable assets of the target, we bring 100% of the net identifiable assets of the target kya main bola please ek bar repeat karna please anil kya bola main abhi We bring all net identifiable assets of. Yes, so we bring all the net identifiable assets of the target in the post combination balance sheet at 100% of fair value. Please write this down. We bring all the net identifiable assets at of the target company in the post combination balance sheet at 100% of fair value. This is very important, 100% of not book value but fair value, not book value. At 100% of fair value, नॉट बुक वैल्यू। ठीक है ना, तो फेयर वैल्यू पे लाना है। वी ब्रिंग ऑल द नेट आइडेंटिफाइबल एसेट्स ऑफ द टारगेट कंपनी इन द पोस्ट कॉम्बिनेशन बैलेंस शीट एट 100% ऑफ फेयर वैल्यू, नॉट बुक वैल्यू। सेकेंड पॉइंट लिखो, वी डू नॉट ब्रिंग द इक्विटी रिटेन्ड अर्निंग्स additional paid in capital of the target company, additional paid in capital क्या होता है, कोई आइडिया है? additional paid in capital क्या होता है प्लीज बोलो।
पेड इन का सपोज करो तुम इक्विटी इशू किया, ठीक है ना, तुम इक्विटी इशू किया 100 रुपया में, ठीक है ना, तुम आईपीओ लाया, एक आईपीओ में इक्विटी इशू किया 100 रुपया में, लेकिन उसका पार वैल्यू था 10 रुपया, ठीक है ना, उसका पार वैल्यू था 10 रुपया बट अपने इशू किए 100 रुपया पे, ठीक है ना, तो जो मेरा इक्विटी अकाउंट है ना दैट वुड इंक्रीज बाय 10 रुपीज, ठीक है ना, दैट इज द पार वैल्यू, एंड एडिशनल पेड इन कैपिटल विड इंक्रीज बाय हाउ मच, 100 माइनस 10 दैट इज 90, राइट, सो द एक्सेस ऑफ इशू प्राइस ओवर द पार वैल्यू इज रिकॉर्डेड इन एडिशनल पेड इन कैपिटल, ठीक है, इज इट क्लियर, क्लियर है गाइज, यस सर, सो द एक्सेस ऑफ इशू प्राइस ओवर पार वैल्यू of a common equity share is recorded in APIC, additional paid in capital. अपने जब corporate finance में आएंगे तब इसका बहुत relevance होगा, when we will actually discuss mergers and acquisitions का कैसे valuation करना है, right? तो उसमें APIC का बहुत relevance होगा. So we do not bring the equity retained earnings APIC of the target in the post combination balance sheet. Why? Why? सोचो why? मतलब ये सब तो जो टारगेट है उसके आई थिंक शेयर होल्डर्स का होगा ना ये सारा, मतलब ये वाला जो पूरा कंपोनेंट है अरे उसका एसेट और लायबिलिटी अपना हो गया तो उसका इक्विटी भी तो सब अपना ही हो गया ना आशय, उसका तो सब कुछ अपना है, उसके लिए तो अपने उसका शेयर होल्डर को पैसा दे ही दिए, तो इसमें लिखो कि फॉर द पर्पसेस ऑफ अकाउंटिंग, फॉर द पर्पसेस ऑफ फाइनेंशियल अकाउंटिंग आफ्टर मर्जर कंसोलिडेशन टारगेट कंपनी सीजेस टू एग्जिस्ट, आफ्टर मर्जर स्लैश कंसोलिडेशन टारगेट कंपनी सीजेस टू एग्जिस्ट इट डज नॉट हैव एनी इक्विटी, मतलब अपने अपने ये सपोज कर रहे हैं कि अब मर्जर के बाद कंसोलिडेशन के बाद टारगेट कंपनी खत्म हो चुका है, इट डज नॉट हैव एनी इक्विटी, ठीक है, सो दैट इज व्हाई वी डू नॉट ब्रिंग इक्विटी रिटेन्ड अर्निंग्स एपीआईसी ऑफ द टारगेट इन द पोस्ट कॉम्बिनेशन बैलेंस शीट, ओके, नाउ द acquirer would usually pay more than the fair value of net identifiable assets to buy the target. The acquirer would usually pay more than the fair value of the net identifiable assets of the target to acquire the target. Why? मतलब मैं कह रहा हूँ कि acquirer जो है वो target का fair value of net assets से ज़्यादा पैसा भरेगा उसको खरीदने के लिए. क्यों ऐसा करेगा? Goodwill. हाँ वो तो गुडविल ही होगा, लेकिन वो क्यों ज़्यादा भरता है? बिकॉज मे बी टारगेट का यू नो टारगेट कंपनी इन्जॉयज अ लॉट ऑफ कस्टमर लॉयल्टी, इट हैज़ बीन इन द टारगेट कंपनी मे बी वॉज इन बिजनेस फॉर अ लॉन्ग टाइम, सो इट इन्जॉयज अ स्ट्रॉन्ग कस्टमर लॉयल्टी, राइट है ना, तो उसके पास रिपीटिंग कस्टमर आता होगा टारगेट कंपनी का, सो दैट इज़ वाई. अच्छा, ये कस्टमर लॉयल्टी इज नॉट अकाउंटेड इन द बैलेंस शीट, राइट, ये तो बैलेंस शीट में कस्टमर लॉयल्टी तो रिफ्लेक्ट नहीं होगा, राइट, सो द अक्वायरर में पे मोर देन द फेयर वैल्यू ऑफ नेट एसेट्स बिकॉज टारगेट हैज इंजॉयज अ वेरी गुड कस्टमर लॉयल्टी. दूसरा रीजन हो सकता है कि टारगेट का रेपुटेशन बहुत अच्छा है, मैनेजमेंट का रेपुटेशन बहुत अच्छा है, सो दीज आर द रीजंस why an acquirer may pay more than the fair value of net identifiable assets to acquire the target, right, these are the reasons why acquirer may pay more than the fair value of net identifiable assets of the target to acquire the target,
ठीक है, अभी लिखो प्लीज। गुडविल इज सेपरेटली रिपोर्टेड, गुडविल इज सेपरेटली रिपोर्टेड। हाउ डू वी कैलकुलेट? अच्छा, इन द इक्विटी मेथड गुडविल वॉज नॉट रिपोर्टेड सेपरेटली, राइट? We had discussed that there were three components of investment in associate, right? And none of the components were reported separately. The three components together was reported as investment in associate as a single line item. And it was investment in associate is a current asset or a non-current asset? Bolo? Non-current. So goodwill is reported separately in business combination. Right, and how do we calculate goodwill? Goodwill equals purchase price minus fair value of net identifiable assets. इस पे क्वेश्चन करें कि आज के लिए भारी है, बोलो सर। जब मतलब जनरली इन प्रैक्टिस हम गुडविल जब कैलकुलेट करते हैं तो मतलब नेट आइडेंटिफाइबल एसेट्स लेते हैं। हाँ हाँ, आई थॉट कि मतलब कंपनी की जो वैल्यूएशन निकालते हैं वो लेते हैं। नहीं, वैल्यूएशन तो परचेज प्राइस में आ गया ना। अच्छा, वैल्यूएशन जो कंपनी का है वो तो परचेज प्राइस ही हो गया ना। नहीं, मतलब परचेज प्राइस इन द सेंस कि वैल्यूएशन जो हम मतलब फाइनेंशियल मॉडल बना के जो पूरे उसकी वैल्यू निकालते हैं ना कंपनी की, वैसे नहीं, वैसे नहीं। अब इसमें क्वेश्चन आज करना है कि तबीयत अभी हरा भरा हो गया, बोलो। यस और नो? कर सकते हैं। कुणाल, अनिल, कर सकते हैं? यस सर, करो फिर। चलो मैं क्वेश्चन लिख रहा हूँ अभी, क्वेश्चन ये करके आज का क्लास ये क्वेश्चन करने के बाद खत्म करेंगे, ठीक है ना? अभी देखो, पहले मैं क्वेश्चन करने से पहले बता सकता हूँ कि द एक चीज बताता हूँ कि अक्वायरर टारगेट फर्म को अक्वायर करने के लिए कैसे पे करेगा। How will the acquirer pay to acquire the target? पहला चीज है कि वो कैश पेमेंट कर देगा, राइट? इफ द acquirer हैज सफिशिएंट कैश बैलेंस, देन ही विल यूज हिज सफिशिएंट कैश बैलेंस टू पे द टारगेट कंपनी का शेयर होल्डर्स इन कैश, राइट? बट इसका एक नेगेटिव इम्पैक्ट होगा। वॉट वुड बी द नेगेटिव इम्पैक्ट to the inquirer? What would be the negative impact of to the inquirer when he pays the target company shareholders in cash? Uska liquidity position kharab ho jayega, right? There would be a liquidity problem, theek hai na? So quick ratio of the company, current ratio of the acquirer, quick ratio of the acquirer would go down. Dusra way se wo kaise pick? Ha sir, matlab इसका लिक्विडिटी मतलब डाउन जाएगा, लेकिन जब अक्वायर करेगा तो दूसरी कंपनी का भी तो कैश होगा ना। हाँ ठीक है, वो तो हो ही सकता है, लेकिन यूजुअली एक बड़ा कंपनी छोटा कंपनी को अक्वायर करता है ना, तो वो छोटा कंपनी में उतना यूजुअली कैश होता नहीं है, ठीक है? यूजुअली यही देखा जाता है कि छोटा कंपनी में उतना होता नहीं है, ठीक? लिक्विडिटी इशू आ जाएगा, ठीक है? दूसरा है कि it can issue debt, right? The acquirer can issue bonds and use the bond proceeds to pay the shareholders of the target. इसमें क्या हो जाएगा, कंपनी का लेवरेज, acquirer का लेवरेज बढ़ जाएगा, उसका डेट इक्विटी रेशियो बढ़ जाएगा, ठीक है ना? डेट इक्विटी रेशियो बढ़ जाएगा तो मतलब उसका सॉल्वेंसी का पिक्चर खराब हो जाएगा, राइट? इफ द डेट इक्विटी रेशियो इंक्रीजेस, देन a higher debt equity ratio paints a poor picture of the acquirer's solvency.
थर्ड क्या हो सकता है बोलो, थर्ड क्या हो सकता है? इक्विटी, कंपनी कैन इशू शेयर्स, कंपनी कैन इशू शेयर्स एंड सेल देम इन एन एफपीओ, सेल देम इन अ सेकेंडरी ऑफरिंग, राइट? द अक्वायरर कैन इशू शेयर्स एंड सेल देम इन अ एफपीओ, सेल देम इन अ सेकेंडरी ऑफरिंग टू रेज कैश एंड यूज दैट कैश टू पे द शेयर होल्डर्स ऑफ द टारगेट कंपनी, ठीक है ना? तो वो इक्विटी इशू कर सकता है टू द जनरल पब्लिक इन अ एफपीओ इन अ सेकेंडरी ऑफरिंग, एंड जो उस एफपीओ से कैश रेज होगा दैट कैश वुड बी यूज टू पे द शेयर होल्डर्स ऑफ द टारगेट कंपनी, राइट? और वो क्या कर सकता है, इट कैन टारगेट कंपनी के मतलब जो शेयर होल्डर है उसको अपनी इक्विटी दे दे, या डायरेक्टली अपना शेयर्स, डायरेक्टली अक्वायरर अपना इक्विटी टारगेट कंपनी का शेयर होल्डर को भी दे सकता है, ठीक है ना? सो देयर आर टू मेथड्स हियर. फर्स्ट मेथड इज दैट द अक्वायरर इश्यूज शेयर्स इन अ एफपीओ और अ सेकेंडरी ऑफरिंग टू रेज कैश and use the cash to pay the target company shareholders. Or it can, second अपने आप लिख लेना ये, or it can directly issue shares to the shareholders of the target company. और इट को डायरेक्टली इशू हिज शेयर्स टू द शेयर होल्डर्स ऑफ द टारगेट कंपनी, ही कुड डायरेक्टली इशू हिज शेयर्स टू द शेयर होल्डर्स ऑफ द टारगेट कंपनी. तो ये तीन वे हो सकता है. अब इक्विटी इशू करेगा तो डेट इक्विटी तो डाउन जाएगा, तो कंपनी का सॉल्वेंसी पिक्चर तो खराब नहीं होगा, ठीक है? बट एक चीज खराब होगा. क्या चीज खराब होगा जब इक्विटी इशू करेगा, सोचो. डाइल्यूशन हो जाएगा, डाइल्यूशन हो जाएगा, राइट? इक्विटी डाइल्यूशन हो जाएगा. वेरी गुड आशय. द प्रॉफिट्स अवेलेबल टू द एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स ऑफ द कंपनी वुड रिड्यूस, ठीक है ना? द प्रॉफिट्स अवेलेबल टू द एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स वुड रिड्यूस, तो इक्विटी डाइल्यूशन हो जाएगा. तो जब भी स्टॉक मार्केट में ना, मतलब मैं थोड़ा सा आउट ऑफ टॉपिक जा रहा हूँ, जब भी कोई अक्वायरर टारगेट को अक्वायर करता है ना, तो यूजुअली आफ्टर द एक्विजिशन अक्वायरर का शेयर प्राइस घट जाता है, एंड इट्स बिकॉज ऑफ दीज रीजंस, ठीक है? इट्स बिकॉज ऑफ दीज रीजंस. कैश बढ़ेगा तो लिक्विडिटी जाएगा, बिकॉज इन एन एक्विजिशन यू यूजुअली एंड अप ओवर पेइंग फॉर द टारगेट. द अक्वायरर है ना, यूजुअली एंड्स अप ओवर पेइंग फॉर द टारगेट, क्योंकि अगर ओवर पे नहीं करेगा ना तो टारगेट बिकेगा भी नहीं. वो अपना कंपनी, टारगेट कंपनी अपना का प्रमोटर अपना कंपनी बेचेगा ही नहीं. सो यू यू आइदर यू एंड अप ओवर पेइंग, या तो तुम डेट इशू करेगा तो तुम्हारा डेट इक्विटी रेशियो बढ़ जाएगा, कंपनी बर्बाद, लेवरेज ज्यादा हो जाएगा, लेवरेज ज्यादा हो जाएगा, क्रेडिट रेटिंग कंपनीज आपका अक्वायरर का जो क्रेडिट रेटिंग है वो डाउनग्रेड कर देगा, उसको मार्केट में नया लोन ऊंचा रेट में लेना पड़ेगा, राइट? बिकॉज ऑब्वियसली इफ योर क्रेडिट रेटिंग इज डाउनग्रेडेड, देन पीपल विल ओनली इन्वेस्ट इन योर डेट इफ यू ऑफर देम हायर यील्ड्स. और अगर इक्विटी इशू करेगा तो दो डेट इक्विटी तो घट जाएगा, लेकिन इक्विटी डाइल्यूशन हो जाएगा. इक्विटी डाइल्यूशन हो जाएगा मतलब प्रॉफिट अवेलेबल टू द एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स वुड, प्रॉफिट्स अवेलेबल टू द एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स वुड रिड्यूस, जो कि एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को अच्छा नहीं लगेगा, राइट? एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर बोले अद्भुत, मेरा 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 नफा में, मेरा जायदाद में हिस्सेदार और आ गया, है ना? इक्विटी डाइल्यूशन समझता है ना अनिल, कुणाल? अनिल, यस सर, कुणाल है कि चला गया है? कुणाल, हम बोला मैरियट में है, मजा कर रहा, ठीक है ना? तो डाइल्यूशन में क्या होता है कि जब तुम्हारा पिताजी का जायदाद में और हिस्सेदार आ जाए तो तुम्हारा इक्विटी डाइल्यूट हो गया, ठीक है? जब कंपनी नया शेयर इशू कर देता है तो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स का जो प्रॉफिट्स अवेलेबल टू एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर रिड्यूस हो जाता है. तो चलो अब
हंसी मजाक हो गया, मैं क्वेश्चन ऐसे याद कर लेना। वैसे इक्विटी डाइल्यूशन मतलब पिताजी का जायदाद में और हिस्सेदार। ओके तो क्वेश्चन है अक्वायरर इश्यूज 1000 न्यू शेयर्स टू बाय 1000 न्यू शेयर्स एट ₹15 टू बाय द टारगेट, टू बाय 100% ऑफ द टारगेट्स एसेट्स एंड लाइबिलिटीज और टू बाय 100% इक्विटी इन द टारगेट। ठीक है ओके। पोस्ट द पोस्ट दिस एक्विजिशन द टारगेट सीजेस टू एग्जिस्ट, बोथ द बोथ पोस्ट एक्विजिशन टारगेट सीजेस टू एग्जिस्ट, द सर्वाइविंग एंटिटी इज द अक्वायरर। सो इज दिस स्ट्रक्चर, इज दिस डील अ मर्जर और अ कंसोलिडेशन? बोलो। टारगेट सीजेस टू एग्जिस्ट, ओनली द अक्वायरर सर्वाइव्स। मर्जर है कि कंसोलिडेशन? मर्जर। यस, दिस ट्रांजैक्शन इज स्ट्रक्चर्ड एज अ मर्जर इन यूएस गैप। IFRS does not make any distinction. ठीक है, तो ये मैं एक्सेल में बनाता हूँ, थोड़ा जल्दी बन जाएगा। अब अपने को टाइम, मैं उसमें लिखने जाऊंगा तो बहुत समय लगेगा। एक सेकेंड, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ जैसे 15 मिनट है आज कर लो, क्योंकि अपना क्लास भी अभी हफ्ता में 2 है। फरवरी का level 1 खत्म हो जाएगा, उसके बाद बढ़ा देंगे क्लास। कैश एंड रिसीवेबल्स, अक्वायरर का बुक वैल्यू, टारगेट का बुक वैल्यू, टारगेट का फेयर वैल्यू। अच्छा, अब नेट एसेट्स आ गया। नेट एसेट है 25,000, बुक वैल्यू ऑफ नेट एसेट्स ऑफ टारगेट इज 1900 एंड फेयर वैल्यू ऑफ नेट एसेट्स ऑफ द टारगेट इज 5400। ठीक है, अब अक्वायरर का शेयर कैपिटल इज 5000, उसका APIC इज 6000, उसका रिटेन्ड अर्निंग्स इज हाउ मच 14000 एंड टारगेट का
शेयर कैपिटल 400, एपीआईसी 700, 800, ठीक है, ये दिख रहा है कि थोड़ा जूम करूं, दिख रहा सर, एक मिनट मैं इसको बंद कर देता हूं, थोड़ा सा जूम कर ले, ठीक है, ज्यादा हो गया, अब एग्जैक्ट है। नाउ अपने क्या करेंगे, पहला अपने क्या पहला पॉइंट क्या लिखे थे, प्लीज पढ़ो आशय, पढ़ के पहला पॉइंट क्या पढ़े थे अपने, वी ब्रिंग ऑल द नेट आइडेंटिफाइबल एसेट्स ऑफ टारगेट इन पोस्ट कॉम्बिनेशन बैलेंस शीट एट 100% ऑफ फेयर वैल्यू, ठीक है ना। तो अपनी यहाँ एक हेडिंग देते हैं, कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट। सर ये टारगेट का फेयर वैल्यू वो इक्विटी का नहीं लिखा है क्या, जरूरत भी नहीं है, ठीक है ना, जरूरत भी नहीं है, बिकॉज अपना सेकंड पॉइंट क्या था कि वी डू नॉट ब्रिंग द इक्विटी एपीआईसी एंड रिटेन्ड अर्निंग्स ऑफ द टारगेट, ठीक है ना। कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट में आएगा पहले कैश एंड रिसीवेबल, कैश एंड कैश रिसीवेबल कैसे कैलकुलेट होगा, बुक वैल्यू ऑफ अक्वायरर प्लस फेयर वैल्यू ऑफ टारगेट, ठीक है, बुक वैल्यू ऑफ अक्वायरर प्लस फेयर वैल्यू ऑफ टारगेट। दूसरा आएगा इन्वेंट्री, इन्वेंट्री विल बी कैलकुलेटेड कैसे, बुक वैल्यू ऑफ अक्वायरर प्लस फेयर वैल्यू ऑफ दी टारगेट, वी विल बी ब्रिंग ऑल दी नेट आइडेंटिफाइबल एसेट्स ऑफ दी टारगेट इन दी पोस्ट कॉम्बिनेशन बैलेंस शीट एट 100% ऑफ फेयर वैल्यू, है ना। पीपीई बुक वैल्यू ऑफ अक्वायरर प्लस फेयर वैल्यू ऑफ टारगेट, ठीक है, ये समझ में आ गया। अपने कैसे कैलकुलेट कर रहे हैं, यस वी आर एडिंग द टारगेट का फेयर वैल्यू टू द अक्वायरर का बुक वैल्यू, राइट, प्लीज राइट दिस डाउन, यहां साइड में बना लो, अक्वायरर का बुक वैल्यू प्लस टारगेट का फेयर वैल्यू। अब अपने को कैलकुलेट क्या करना पड़ेगा, गुडविल, ठीक है ना, वी हैव टू कैलकुलेट द गुडविल। सो हाउ मच डिड द अक्वायरर पे टू बाय दिस कंपनी टू बाय 100% ऑफ द टारगेट, वो 15,000 पे किया, ठीक है, ही हैड इशूड 100 न्यू शेयर्स एट रुपीज 15। अच्छा यहाँ पे ये भी लिखना है कि पार वैल्यू ऑफ द शेयर इज $1, वन रुपी, यहाँ पे प्लीज लिखो पार वैल्यू ऑफ द शेयर इज वन रुपी। चलो मैं एक्सेल में लिख दूंगा, तो यहाँ एक जगह मैं ऊपर लिख देता हूँ कि अक्वायरर बाय इश्यूज 1,000 शेयर्स विच हैव अ मार्केट प्राइस ऑफ रुपीज 15, पार वैल्यू इज वन रुपी वन, to buy 100% equity in target, ठीक है। तो मेरा goodwill का calculation करना पड़ेगा, ठीक है, goodwill का calculation यहाँ पे लिखो, goodwill underline करके लिखो, कैसे calculate करेंगे, purchase consideration कितना पैसा भरा acquirer to buy the target, 15,000 लेस क्या करेंगे, फेयर वैल्यू ऑफ नेट आइडेंटिफाइबल एसेट्स ऑफ द टारगेट। अपने यहां पे बना चुके हैं फेयर वैल्यू ऑफ द नेट आइडेंटिफाइबल एसेट्स ऑफ द टारगेट कितना है, नेट एसेट कॉलम में आओ, फेयर वैल्यू है ऑफ नेट आइडेंटिफाइबल एसेट्स ऑफ द टारगेट 5,400, ठीक है ना। तो यहाँ पे आ जाओ, इधर कर देते हैं 5,400, तो मेरा गुडविल क्या हुआ, 15,000 माइनस 5,400, तो मैं कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट आई विल रिकॉर्ड गुडविल एट 9,600, ठीक है, क्लियर गाइस, आर वी गुड, कोई डाउट, यस। अभी मेरा एसेट साइड मोर और लेस आई थिंक इज ओवर, कुछ ऐड करना होगा तो मैं बाद में आऊंगा।
सर जैसे यहाँ पे हमने कैश रिसीवेबल्स इन्वेंटरी और पीपी लिया था, मतलब इसके अलावा अगर कोई और लाइन आइटम रही एसेट्स की तो उसका भी सेम ही ट्रीटमेंट होगा क्या? सेम ही होगा अगर, लेकिन देख आशय, अगर अलग से यहाँ टारगेट का बुक्स में गुडविल होगा ना तो उसको इग्नोर करना, ठीक है ना? और डीटीए वगैरह टारगेट बुक्स का जो वो है क्या कहते हैं गुडविल, हाँ वो एकदम वो एक्सक्लूड करना, वो नहीं लेना, वो नहीं लेना। और डेफर्ड टैक्स एसेट, डेफर्ड टैक्स एसेट भी डेफर्ड टैक्स एसेट का एक प्रोविजन तो था इसमें, ठीक है ना? एज पर मतलब एक्चुअली होता है अपने सीएफए का सिलेबस में नहीं है वो, बट डेफर्ड टैक्स एसेट और लाइबिलिटी सीपीए का सिलेबस में दिया हुआ है, ठीक है ना? तो वो लोग वहाँ पे मेरे को एक बार रिविजिट करना पड़ेगा, मेरा 6-8 महीना पहले पड़ा हुआ है वो चीज़ आशय, उसको मेरे को रिविजिट करना पड़ेगा। मैं एक बार वापस पढ़ के उनको नेक्स्ट क्लास में ज़रूर बता दूंगा, बट फॉर दी पर्पसेज ऑफ अपना सीएफए एग्जाम के लिए वो डीटीए डीटीएल जितना कॉम्प्लेक्सिटी नहीं है, वो कॉम्प्लेक्सिटी आएगा जब अपना सीपीए का या वो सब करेंगे। ओके नेक्स्ट आ जाओ लाइबिलिटी साइड में। लाइबिलिटी साइड में पहले अपना आ गया लाइबिलिटी साइड में आ गया पेबल्स, ओके तो पेबल भी सेम वे में कैलकुलेट होगा, अक्वायरर का बुक वैल्यू प्लस टारगेट का फेयर वैल्यू। इसका मैं कॉलम का नाम नहीं दिया, ये कॉलम है लॉन्ग टर्म डेट, लॉन्ग टर्म डेट भी लिखेंगे सेम तरीका से, अक्वायरर का फेयर वैल्यू, अक्वायरर का बुक वैल्यू प्लस टारगेट का, सॉरी अक्वायरर का बुक वैल्यू प्लस टारगेट का फेयर वैल्यू, ठीक है? अब अपना ये आ गया। अब प्लीज याद रखना, वी डू नॉट ब्रिंग दी इक्विटी रिटेन्ड अर्निंग्स एंड एपीआईसी ऑफ दी टारगेट इन दी पोस्ट कॉम्बिनेशन बैलेंस शीट, ठीक है ना? We were only considering the share capital, APIC and retained earnings of अपना acquirer. Share capital कितना हो जाएगा acquirer का, प्लीज बोलो? Share capital would increase by the par value of shares issued. Par value कितना है shares का? 1000 shares have been issued which have a par value of 1 each. तो मेरा share capital पहले 5000 था, now it increased by 1000 into 1 because we are issuing 1000 shares which have a par value of 1 rupee to buy the target. तो मेरा share capital हो गया 6000. मेरा APIC कितना होगा? Before the acquisition my APIC was 6000. 14000 और add हो जाएगा ना? Yes. Excess of par value, excess of fair value over par value is, excess of issue price over par value is 14,000, ठीक है ना? 1000 share into 15 minus 1, 14,000, retained earnings मेरा वही रह गया, on it, retained earning मेरा नहीं रह गया, कितना 14,000, ठीक है? अब देखें balance sheet tally करता है, एग्जैक्टली कर गए, ठीक है ना? तो यहाँ पे मेक अ पॉइंट, यहाँ पे वी डू नॉट ब्रिंग द इक्विटी एपीआईसी एंड रिटेन्ड अर्निंग्स ऑफ द टारगेट इन द पोस्ट कॉम्बिनेशन बैलेंस शीट बिकॉज फॉर द पर्पसेस ऑफ अकाउंटिंग द टारगेट सीजेस टू एग्जिस्ट एंड सिंस इट सीजेस टू एग्जिस्ट इट डज नॉट हैव एनी इक्विटी, इट हैज नो इक्विटी। गाइस समझ में आया सब कैलकुलेशन? अनिल, आशय, कुणाल सर लास्ट वाला अगर बता दीजिए, शेयर कैपिटल से नहीं समझ में आया, एपी रिटेन अर्निंग तो ठीक है, रिटेन अर्निंग उतना ही रह गया। देख क्या हुआ कुणाल, कि एक सेकंड क्या हुआ, वो 1000 शेयर इशू किया था 15 रुपया पे टू बाय दी टारगेट कंपनी, ठीक है ना?
अब ये इश्यू प्राइस 15 था, पार वैल्यू 1 रुपया था, ठीक है ना? तो ये 15,000 हो गया टोटल, 15 × 1,000, पार वैल्यू कितना है 1 × 1,000, तो ये जो पार वैल्यू है ना कुणाल 1,000 का, दैट विल इंक्रीज द शेयर कैपिटल, ओके, ठीक है ना? मेरा पहले शेयर कैपिटल क्या था ऑफ द अक्वायरर 5,000, ओके, तो वो 5,000 प्लस 1,000 हो गया 6,000, ठीक है? और एक्सेस ऑफ इश्यू प्राइस ओवर पार वैल्यू कितना है 14,000 ना, 14,000, ये 14,000 मेरा किसको बढ़ाएगा, एपीआईसी को, तो मेरा एपीआईसी पहले कितना था 6,000, 6,000 प्लस 14,000 20,000, ठीक, तो यहाँ पे भी लिख लो एपीआईसी में क्या जाता है, एक्सेस ऑफ फेयर वैल्यू ओवर एक्सेस ऑफ इश्यू प्राइस, नॉट फेयर वैल्यू, एक्सेस ऑफ इश्यू प्राइस ओवर पार वैल्यू, एक्सेस ऑफ इश्यू प्राइस ओवर पार इज रिपोर्टेड इन एपीआईसी, एंड शेयर कैपिटल में लिख लो प्लीज, शेयर कैपिटल इंक्रीजेस बाय द पार वैल्यू ऑफ शेयर्स इशूड, पार को कैपिटल में लिख लेना, ये पार को कैपिटल में लिख लेना, शेयर कैपिटल इंक्रीजेस बाय द पार वैल्यू ऑफ शेयर्स इशूड। मेन एग्जाम में गुडविल का कैलकुलेशन आता है, ये कैलकुलेशन इज इंपॉर्टेंट एग्जाम का पर्सपेक्टिव से, ठीक है? वो लोग एग्जाम में कभी पूरा बैलेंस शीट बनाने नहीं देता, ठीक है ना? एग्जाम में कभी भी पूरा बैलेंस शीट ऑब्वियसली नहीं आएगा, ठीक है? सिर्फ गुडविल का कैलकुलेशन इज मोस्ट इम्पॉर्टेंट, ये तो बस मैं एक्स्ट्रा समझा रहा हूँ ताकि अपने को पूरा क्लियर रहे कैसे बैलेंस शीट बनना है, राइट? बट एग्जाम के लिए सिर्फ गुडविल का कैलकुलेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट, तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले लो तो प्लीज, थोड़ा सा मैं इसको वो कर रहा हूँ, अब इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, ऊपर का नहीं, ठीक है गाइस, आज के लिए क्लियर है मैटर, कोई डाउट है? अनिल,